काशी से भाभी परेशान। भाभी नमस्ते। नमस्ते। हट साला, नमस्ते सलाम बाद में करना, पहले काट दो भाभी को। ये लीजिए भाभी जी कार्ड। रुको जरा। अरे साले रुको, तुम लोग को बताती हूँ। साला चुपचाप यहाँ से निकल लो, ने बहुत भयंकर पिटाई होने वाली है। और अभी तो रुको, साला कौन हमारे बीवी को परेशान किया है? हटो भी आएगा। साला तुम मारो, यही हम जा रहे हैं। अरे बाप रे।